व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है सबका। आप देख रहे हो कर्ण पोल्ट्री। आज हमारे पोल्ट्री का दिन है 27 डे 27। मैंने अपने बर्ड के लिए मेडिसिन मंगवाई थी कुछ। मेरे पास जो मेडिसिन थी पुराने वाली वो ख़त्म हो गई थी। मैं आपको दिखाता हूँ मैंने कौन सी मेडिसिन मंगाई है अपने बर्ड के लिए। ये मंगाई थी जीप्रोमिन और मंगाई थी ये लीवर के लिए और किडनी के लिए। इसको हम देंगे 15 ml पर 100 बर्ड के हिसाब से 3 दिन देंगे लगातार। साथ में और देंगे इसको हम मल्टी विटामिन, ये विटाटोन